हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम आपको बताने वाले हैं अपने खुद के नाम की रिंगटोन कैसे बनाएं। दोस्तों, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा प्ले स्टोर पे और आपको टाइप करना पड़ेगा NAMERINGTONEMAKER। नेम रिंगटोन मेकर टाइप करते हैं दोस्तों, अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाए बनाए ये एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों, बताते हैं हम आप आज को आपको इस एप्लीकेशन के बारे में। दोस्तों, 1 मिलियन प्लस है इसके डाउनलोड, +3 की रेटेड है और 3.3 MB का ये एप्लीकेशन है। और 1,000 लोगों ने दिया है इसके ऊपर 4.1 स्टार के साथ रिव्यू। तो देखते हैं दोस्तों अबाउट दिस एप्लीकेशन में रिंगटोन क्रिएटर, माय नेम रिंगटोन मेकर, बेस्ट नेम रिंगटोन मेकर ऐप के बारे में। दोस्तों, 1,000 लोगों ने दिया है इसके ऊपर रिव्यू। तो नॉनसेंस पहला रिव्यू है कमला प्रसाद सिंह का, उन्होंने 1 स्टार के साथ बताया नॉनसेंस ऐप ओनली एड्स ऑन ईच क्लिक। और 5 स्टार के साथ यादव प्रलमा ने दिया है एक रिव्यू। इट्स द ग्रेट आइडिया ऐप इज गुड बट मेनी लैंग्वेजेस सो इम्प्रूव दैट। 1 स्टार के साथ मेनी ऐड दिस ऐप, बहुत ऐड है इसके लिए, लोग बहुत नाराज हो रहे हैं। दोस्तों, इस एप्लीकेशन को आप चाहे तो इंस्टॉल कर सकते हैं। बैड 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 ओनली ऐड, नो नीड टू डाउनलोड। फालतू ऐप है, ओनली रेसलिंग नेट, डोंट डाउनलोड। फालतू ऐप, ओनली वेस्टिंग नेट, डोंट डाउनलोड, ऐसा कहा है नरेंद्र गावड़े ने। और माया विशाखा कर्मा ने कहा है दिस ऐप इज नॉट मेकर रिंगटोन, दिस ऐप इज वेस्टिंग योर टाइम, दिस ऐप इज नॉट मेकर रिंगटोन। दोस्तों, आप इस एप्लीकेशन को मत इंस्टॉल कीजिए, ये बहुत अच्छा एप्लीकेशन नहीं है, बहुत ख़राब एप्लीकेशन है। सब ने इसके ऊपर खराब रिव्यू दिए हुए हैं। तो सॉरी फॉर दिस वीडियो, बाय बाय गाइज।